हेलो गैस, फिर से आपके एक मेरे छोटे से इस ब्लॉग पे स्वागत है गैस। गैस मैं अभी क्यों ऑनलाइन आया होगा आपको सोच रहा, ऑनलाइन नहीं है क्या बोलते इसको, पोस्ट दे रहा हूँ, कुछ पोस्ट दे रहा होगा। बोलना भी इतना अच्छा से तो नहीं आता है, फिर भी ट्राई करता हूँ गैस, ठीक है। मत पाना। अभी मैं इसलिए आ रहा हूँ गैस ऑनलाइन, क्या ऑनलाइन क्या बोलते हैं, पोस्ट कर रहा हूँ गैस। देखो गाड़ी पे कुछ आज नया कुछ काम किया था, देखो स्टिकर, आज ये स्टिकर लगाया है गैस। देखो माय फैमिली, पिताजी, मम्मी, ये इधर इधर बहन, और इधर मेरा भाई और बहन, ठीक है।